नमस्कार मु डॉक्टर निर्लिप्ता आपन को भूमि हार्मोनी की स्वागत करुच्ची। आज जानिबा आमे होमियोपैथी मेडिसिन ड्राई कफ रे कौन कौन यूज हुए। फास्ट मेडिसिन होची आकोनाइट। आकोनाइट रे आपण ठंडा पवन रे एक्सपोजर हैला परे किंबा गाड़ी रे कोठी ठंडा पवन ने जाई चंती तापरे आसी पहुंचिया परे हठात कफ आरंभ हेची ड्राई कफ होतिबो ता सहित फीवर थिबो फास्ट भी थिबो पेशेंट बहुत रेस्टलेस होतिबो हाई टेम्परेचर थिबो से केस रे आपण आकोनाइट टी 2 घंटा अंतर रे थरकु थर दे पारिबे। सेकंड मेडिसिन होची ब्राउनिया। ब्राउनिया सेमती पेशेंट बहुत ड्राई कफ होतिबो लाउ बार्किंग कफ थिबो फास्ट बहुत थिबो आ कफ टी बेसी नाइट्रो एग्रावेशन होतिबो वार्म रूम को एंटर कला परे कफ होतिबो बहुत माने ड्राई कफ होतिबो जोथाई चेस्ट पेन बहुत होतिबो पेशेंट चेस्ट को होल्ड करके कासुथिबो जहाँद्वारा ताको स्टर्नम पाखे टिके प्रेशर देले को आराम लागुथिबो आ पेशेंट फास्टी थिबो पेशेंट गोटे जगह चुपचाप ही रहिया को बहुत पसंद करथिबो से केस रे मैं ब्राउनिया यूज करबे। थर्ड मेडिसिन होची हमरो हायोसियामस। हायोसियामस रे कफ से ड्राई वर्किंग कफ थिबो यूजुअली प्राय नाइट रे हुए एवं सोइले हुए लाइन डाउन रे एग्रावेशन थिबो तारो सेथिपाई पेशेंट न सोईकी बसिले ताकि कफ आराम लागुथिबो एवं सोइला माने कफ बेसी आरंभ होथिबो। फोर्थ मेडिसिन होची हमर रिमैक्स। रिमैक्स रे कफ से ड्राई कफ होथिबो ता सहित थ्रोट रे टिकलिंग सेंसेशन थिबो इरिटेशन थिबो थ्रोट रे पेशेंट कहथिबो तंटी पाखरे मते गतगत लागुची एवं काश होची ठंडा पवन बाजिले बेसी काश होथिबो ता तो कथा कहले बेसी काश होथिबो से केस रे हमें रिमैक्स 30 एमती तापर मेडिसिन होची हमर स्पंजिया। स्पंजिया रे यूजुअली डेली का कफ हुए से ड्राई लाउड बार्किंग कफ हुए थिरे ड्राई सेंसेशन थिबो लैरिंग्स रे थिबो थ्रोट रे थिबो सबुठी ड्राई सेंसेशन थिबो एवं कफ टी माने वन डी गरम पानी पीले काशटी रो टिके आराम मिलुथिबो सेमती आपन जति कहबा ठंडा पानी पीले कोठी आराम लागे सेमती कष्टिकम रे ठंडा पानी पीले काशरू किछि सम पई टिके आराम हुए सेठी हमर कष्टिकम रे सेमती ठंडा पवन बाजिले काश होथिबो ता सहित सेठी रनेस थिबो थ्रोट रे होस्टनेस थिबो वॉइस रो काशटी बेसी होथिबो एवं ता सहित ठंडा पानी पीले टिके आराम लागुथिबो एवं काश हिला बेले जन जनकर परिस्रा हो जाए से केस रे कष्टिकम मध्ये हम यूज कर परिबो। सेकंड ठंडा पानी पीले आराम लागुथिबो हिला क्यूप्रोमेट। क्यूप्रोमेट सेमती क्यूप्रोमेट बहुत स्पाज्मेटिक कफ हुए काशी काशी पूरा पिला नाली पड़ी जाउथिबो बांती जाउथिबो एवं लहरा काश जो होता है से केस रे क्यूप्रोमेट यूज हुए एवं तारे पानी पीले टिके समय आराम लगे से केस रे मैं क्यूप्रोमेट यूज कर।